नमस्कार स्वागत करुच्ची ओडिया रोसई की आज मु आपण मान सहित शेयर करी मांडिया मंडा पिठा। आशा करुच्ची आज रेसिपीटी आपण मानक भल लगे। जदि आम चैनल रे आपण माने नुआ ए पर्यंत सब्सक्राइब करना ताले वीडियो को देखि लाइक करी सब्सक्राइब करदेवे। सब्सक्राइब कला परे बेल आइकन को प्रेस करी ऑल बटन रे क्लिक करदेवे। मुझे नुआ वीडियो आपण मान सहित शेयर करी आपण माने फास्ट देखि पारिबे। तो चलते स्टार्ट करबा आज रेसिपी। एबे एठी हमें कड़े देदेले देसी गुआ घियो। तापर एठी काजू को देदेले काजू को एठी हमें भाजी नबा। काजू एठी हल्का ब्राउन कलर हो गलानी। एबे एठी हमें देदबा नड़िया कोरा गोटे गिना। नड़िया कोरा को मध्य हमें गोटे रु 2 मिनिट भाजी नबा। एबे एठी हल्का ब्राउन कलर हेबा पर्यंत हमें नड़िया को भाजीबा। एबे एठी हल्का ब्राउन कलर हो गलानी नड़िया। एबे एठी हमें देदबा गुड़ आधा कप। तापरे अल्प देदबा हमें गोटे टीस्पून ग्रेटेड जिंजर। तापर अल्प पानी देदेले 2-3 चामच हबो। तापर एठी गुजराती गोलमरीच गुंड देदेले। एबे एठी हमें सुखा हैला पर्यंत हमें भाजी नबा। एबे एठी हमर नड़िया कोरा प्रस्तुत हो जाइछि। चलंतु नेक्स्ट प्रोसेस को जिबा। एबे एठी पैन रे हमें गोटे कप नै जाइछे मांडिया चूना। या को हमें ड्राई रोस्ट कर नबा 5 मिनिट रु 6 मिनिट जाए या को हमें भाजी नबा। एबे एठी हमर हो जाइछि प्लेट को बाहर कर नेले। एबे एठी दे देइछे 2 कप पानी। गोटे कप मांडिया चूना एथिले 2 कप पानी देले। एबे 3 चामच हमें चीनी दे देले। अल्प टिके लुण गुजराती आउ तेजपत्र दे देले। लो फ्लेम रे आपको हमें एही परी मांडिया चूना पकेकी एक डो रेडी कर नबा। गोटे चामच घी दे देले। एही डो रेडी होवा पई 5 रु 6 मिनिट समय लागि जिवो। देखंतु एठी हमर डो रेडी हो जाइछि। तापर एठी 5 मिनिट परे हमर एठी डो ठंडा हो जाइछि। पानी हाथ होइकी एही परी हम चकड़ी नबा। तेजपत्र को बाहर कर नबा। एठी हमर भलो भाबरे रेडी हो जाइछि जंतुनी। एबे एठी हम गोल गोल कर नबा प्रथमे। तापर जेमिति आपण मंडा पिठा प्रस्तुत करूछंती सेही परी ही मंडा पिठा को प्रस्तुत करिबा। भितरे पूरा दे दबा। तापरे याकू हमें क्लोज कर नबा। आस्ते आस्ते प्रोसेस करिवे। एठी हमर गोटे मंडा पिठा रेडी हो जाइछि। चलंतु आ गोटे मंडा पिठा प्रस्तुत करिबा। एही परी खाल करिकी मझिरे हमें पूरा दबा। एबे एठी हमें फोल्ड कर नबा। आपण चाहिले लंबा लंबा साइज रे मध्य पिठा बनै परिबे। एठी हमर मांडिया पिठा देटा हो जाइछि। एबे एठी मांडिया रो मंडा पिठा हो जाइछि। एबे एठी इडली छांच रे एही परी तेल लगे दबा जा द्वारा कि मंडा पिठा हमर आ लागिबोनी। एबे एठी हमें एही मंडा पिठा गुडी को दे दबा। आकु हमें सिझेइबा 10 रु 15 मिनिट लो टू मीडियम फ्लेम रे आकु हमें सिझे नबा। 10 मिनिट परे कवर बाहर कर देइछे। आकु टिके ठंडा हवा पई छाडी दबा। तापरे मंडा पिठा गुडी को हम प्लेट को बाहर कर नेइछे। एही परी घरे प्रस्तुत करंतु पूरा देह पई हेल्दी मांडिया मंडा पिठा। निश्चित घरे थरे बनांतु। जदि केबे बनै नांती केमिति लागिला आपनकर अनुभव हम सहित शेयर करंतु। रहूची थैंक यू।